ऊपर का नहीं आ। ये भी फिटकरी की भस्म बनाई है। डुबले के अंदर कपड़ मिट्टी करके फिटकरी और आक के पत्ते, आक का दूध, आक के फूल के साथ घोंट करके इसको रखा था और आधा आधा किलो के लगभग वजन के कंडे 8 लगाए थे, जिसमें फूल करके श्वेत भस्म बन गई है।